या हेलो दोस्तों, आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। सो आज फाइनली हमारा कोलकाता का ट्रिप आज ख़त्म हो जाएगा। कल हम अर्ली मॉर्निंग यहाँ से निकल जाएंगे। सो अभी हम गाड़ी में तेल भरवाने के लिए जा रहे हैं, टैंक फुल करवाना है एंड हाँ टैंक फुल कराना है और एयर प्रेशर चेक करना है, क्योंकि हम अर्ली मॉर्निंग अराउंड 4 o'clock हम यहाँ से निकलेंगे। सो आप देख सकते हैं कि गाड़ी की लाइट की थ्रो कितनी अच्छी है नाइट में। ये नॉर्मल हाइलोजन लाइट है, इसमें कोई प्रोजेक्टर हेडलाइट इसमें हमने इंस्टॉल नहीं किया हुआ। ये सिंपल अकम्प्लिश्ड मॉडल है, इसमें नॉर्मल हाइलोजन लाइट आती है। इसके लाइट की थ्रो बहुत ही अच्छी है रात को। सो अच्छा हाँ, आज आपको कुछ और भी बताऊंगा मैं कि इसमें कई लोग पूछ रहे हैं कि बोलते हैं कि 3 सिलेंडर में वाइब्रेशन होता है, इंजन नॉइस है। सो आज आपको मैं चेक करूंगा मैं कि इसमें कितनी नॉइस आती है और वाइब्रेशन कितना होता है इसमें। सो बने रहिए वीडियो में, आपको और भी दिखाएंगे। हेलो कोलकाता में फ्यूल प्राइस 104 रुपीज़ आई थिंक है, पता नहीं अभी कितना बढ़ा है, क्योंकि हो चुके हैं 1 हफ्ते से ऊपर हो गया हमने लास्ट फ्यूल अप किया था। अच्छा, अभी हम कल हाईवे की ड्राइव करेंगे, उसमें दोनों मोड में हम चेक करेंगे, इको मोड एंड आपका सिटी मोड। तो उसमें हमें एक्चुअल माइलेज टैंक टू टैंक पता चलेगा कि माइलेज कितना है, हमारे माइलेज कितना मिलता है गाड़ी में। सिटी माइलेज यार अभी तक जो हमें मिला है वही 13 मैक्सिमम गया 14, उससे ज़्यादा नहीं। चलिए आप कोलकाता शहर का मज़े लीजिए, तब तक हम पेट्रोल पंप पहुंचेंगे। सिटी सेंटर जी, पेट्रोल पंप पहुंच गए। अभी पेट्रोल भराना है, फिर कल सुबह निकलना है। गाड़ियों की लाइन लगी है। सो दोस्तों, पेट्रोल पंप में आ गए हैं, अभी टैंक फुल करना है। नॉर्मल पेट्रोल तो? हाँ नॉर्मल पेट्रोल। इसमें हमने ऑटो कट रखना है, ऑटो कट में टैंक फुल होगा। आप ये 0 देख लो। हाँ हाँ करो, स्टार्ट करो।
सो आप देख सकते हैं ऑटो कट हो गया है 22 या 22 लीटर पेट्रोल है 22.15 2318। सो अब हम इतना ही भराना है बस। सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम टेस्टिंग करने वाले हैं कि गाड़ी की वाइब्रेशन कितनी आती है। आपको आज दिखाने वाले हैं कि गाड़ी में वाइब्रेशन क्या होता है, और इसमें सभी लोग बोल रहे हैं कि इसमें काफ़ी वाइब्रेशन है एंड साइलेंट नहीं है गाड़ी। आज हम चेक कर रहे हैं कि कितनी वाइब्रेशन होती है और गाड़ी साइलेंट कितनी है, सो दैट आपको पता चल जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने डैशबोर्ड में एक पानी के गिलास की बोतल रखा हुआ है, डिस्पोजल ग्लास है। इसमें हम चेक करेंगे कि इसमें वाइब्रेशन कितना हो रहा है और नहीं हो रहा है, ठीक है। मैं अभी गाड़ी एकदम बंद पड़ी हुई है, गाड़ी मैं अभी स्टार्ट नहीं किया हूँ। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा, देन आप फील करोगे कि अभी इसमें वाइब्रेशन कितना है। अभी देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब आप देख सकते हैं कि गाड़ी में वाइब्रेशन कितना है और कितना नहीं है। अभी सॉरी दोस्तों, बट अभी रात का समय है तो थोड़ा सा इसमें आपको क्लियर नहीं होगा, लेकिन आप ये पानी के हिलने से आप पता चल जाएगा कि वाइब्रेशन कितनी हो रही है। इतना ये नॉर्मल वाइब्रेशन है, और आप इंजन नॉइस आप समझ सकते हैं कि इंजन नॉइस कितनी हो रही है नहीं हो रही है। आपको मैं ये वाइब्रेशन और क्लोज से दिखा देता हूँ कितना पानी हिल रहा है। आप ये देख के समझ सकते हैं कि वाइब्रेशन कितना है और कितना नहीं है। साइड से देखेंगे तो उतना कुछ वाइब्रेशन आपको लग रहा है, थोड़ी बहुत वाइब्रेशन है इसमें गाड़ी में, ऐसा नहीं कि नहीं है, लेकिन इतना भी नहीं है कि जो लोग बोल रहे हैं कि भाई एकदम बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रही है गाड़ी, एकदम हिला के। इतना भी कुछ ज़्यादा वाइब्रेशन, नॉर्मल सा वाइब्रेशन है, ठीक है। मैं मानता हूँ कि आपका ये 1200 सीसी है, 3 सिलेंडर इंजन है, ऐसा है। अगर आप एज कम्पेयर ऑफ मारुति सुजुकी से करोगे, इसमें वाइब्रेशन है। मारुति सुजुकी का इंजन काफ़ी रिफाइनमेंट है यार, वो गाड़ी बहुत पुरानी है, वो लोग पेट्रोल इंजन बहुत सालों से बना रहे हैं तो उनका है। बट हाँ, आप अगर केवल रिफाइनमेंट के बेस पे जाना चाहते हो देन गो फॉर दैट, आपकी चॉइस है, आप जा सकते हो। मेरे को थोड़ा सेफ्टी भी देखना था और रिफाइनमेंट भी देखना था, तो मुझे टाटा पंच में वो मिल रहा था, फैसिलिटी भी सब कुछ मिल रही थी, रीजनेबल रेट था, सब कुछ था, इसमें मुझे कोई इशू नहीं हुआ। मैंने टाटा पंच खरीदा। आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप क्या चाहते हैं गाड़ी में, किस टाइप की फैसिलिटी चाहते हैं, वो आपके ऊपर रहता है। मेरे लिए इसमें बस सिक्योरिटी चाहिए थी, सेफ्टी सिक्योरिटी, और आपका माइलेज चाहिए था। इंजन इसका अच्छा है, टाटा बहुत सालों से काम है, इंडियन ब्रांड है, बहुत पुरानी ब्रांड है, ऐसा नहीं कि आपकी जस्ट अभी न्यूली लॉन्च कंपनी है। इसकी इंजन है, आपका इंजन इसके टिगो, टियागो, अल्ट्रो सभी में चल रहा है, सेम इंजन है, इसमें कोई इशू है नहीं। तो आज के लिए बस यही है। तो गाइस एक रिक्वेस्ट और करूँगा, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। आपको अगर पसंद आ रही है तो भी कमेंट करिए, नहीं पसंद आ रही है तो भी कमेंट करिए, सो दैट हमें ये पता रहेगा कि हम और अच्छा वीडियो बनाएं। आज का जो था केवल वाइब्रेशन एंड टेस्टिंग का था, वो इसके वाइब्रेशन एंड नॉइस कितनी आती है वही था, और इसके अलावा कुछ था नहीं। कल हम सुबह निकल जाएंगे। मैंने आज टैंक फुल करा रखी है, मैंने गाड़ी की टैंक फुल करा दी है। आपको मैं इसका वो भी दिखा देता हूँ मैं कि हमने टैंक जो फुल कराया, फ्यूल अप किया है। एक सेकंड आप आप दोस्तों देख सकते हो मैंने टैंक फुल करा ली है। मीटर में रीसेट कर देता हूँ, ट्रिप 1 रीसेट, ट्रिप 2 रीसेट। देखिए अभी दिखा रहा है 510 किलोमीटर जाने का फ्यूल बचा है, फ्यूल है अभी 2628 किलोमीटर हमने टोटल ड्राइव कर लिए हैं अभी तक। 28 अक्टूबर को गाड़ी डिलीवर हुई थी और इतने किलोमीटर हमने ड्राइव कर लिया है। आप देख लीजिए मैंने फ्यूल कम्प्लीटली फर्स्ट ट्रिप कम्प्लीटली रीसेट कर दिया है। हम पहला जो ट्रिप स्टार्ट करेंगे वो सिटी मोड में गाड़ी चलेगी। फिर जब हम सिटी मोड के एक माइलेज हम टेस्ट कर लेंगे, तब हम उसके बाद आपका फिर इकोनॉमी मोड में हम ड्राइव टेस्ट करेंगे, फ्यूल का टेस्टिंग करेंगे। दोनों मोड में टेस्टिंग हो जाएगी। 1500 किलोमीटर की ड्राइव है, इसमें कोई इशू है नहीं। 1500 किलोमीटर में हमें दोनों की टेस्टिंग हो जाएगी कि कितना फ्यूल मिल रहा है, फ्यूल एवरेज कितना है क्या नहीं है।
सो आज और ये अभी वाला वीडियो स्पेसिफिक फॉर इंजन नॉइज एंड वाइब्रेशन का था। केबिन नॉइज बहुत कम है, आपका ना के बराबर है केबिन नॉइज। आप देख सकते हैं मैंने शीशे चढ़ा रखे हैं, गाड़ी स्टार्ट है जबकि, सो मुझे नहीं लगता आपको कोई नॉइज आ रही होगी। इंजन कम्प्लीटली गाड़ी स्टार्ट मैंने कर रखा है। सॉरी, इंजन स्टार्ट था नहीं, मैंने बंद कर दिया था। अभी आप इंजन स्टार्ट है, अब आप देख सकते हैं कि इंजन नॉइज आ रही होगी नहीं आ रही होगी, देख लीजिए। ओके दोस्तों, तो थैंक यू सो मच। फिर हम कल मिलते हैं। ट्रिप स्टार्ट करना है सुबह 4 बजे फ्रॉम कोलकाता टू दिल्ली। सो फॉर दैट गुड नाइट एंड और कुछ नहीं। एंड हाँ, और सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, कमेंट करिए, बस यही रिक्वेस्ट है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग विद अस।